अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम चाय बनाने जा रहे हैं। ये हमारे चाय की रेसिपी है। ये हमने दालचीनी ले ली है। ये हमने 4-5 इलायची ले ली है छोटी। ये हमने 4-5 लौंग ले लिए हैं। ये 3 चम्मच शुगर की ले ली है। 1 चम्मच हमने चाय की पत्ती ले ली है। ये हमने 1 कप दूध ले लिया है। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने आधा गिलास इसमें पानी ले लिया है। ये चाय सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसे दिन में एक बार ज़रूर पीजिए। दिन की सारी थकान ख़त्म हो जाती है। जो सीने पे कफ जमा हुआ होता है वो भी ख़त्म हो जाता है। ये हमने 1 चम्मच चाय की पत्ती घेर दी है। हमने इसमें शुगर डालनी है। ये थोड़ा सा हमने अदरक लिया है, इसे बारीक करके कूट लेना है।